हमारी फ्रिज की कूलिंग इसमें चल रही है और अब हम इसकी कूलिंग देखते हैं। बहुत ज़्यादा बढ़ रही है कूलिंग इसकी। ये देखिए, कितनी तेज़ कूलिंग आ रही है। ये कूलिंग इसकी वजह से पड़ रही है। दो स्विच अगर हम दबा के रखेंगे, ये और ये वाला, तो बहुत फास्ट कूलिंग करता है। फिर ये सुपर फास्ट कूलिंग आ रही है, देखिए। दिख रहा है आपको फॉग निकलता हुआ। अब तो इतना साउंड नहीं आ रहा इसमें। कभी कभी साउंड आता है इसमें पानी चलने का, पता नहीं, देखते हैं। भाई कूलिंग तो अच्छी कर रही है, मगर यहाँ मॉइस्चर भी आ रहा है। कूलिंग देखो कैसे आ रही है, एकदम तेज़।